Hello, good afternoon, my dear children. How are you all doing? So good to have you back with us on this amazing platform of Vedantu, where all of you, you and me together, are learning about the sensory organs of the human body. Right, my dear kids? So without any further delay, let's start today's super cool, super awesome, and absolutely brilliant session. Done? Chalo. शुरू करते हैं आज का सेशन. और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमने जहां पे पिछली क्लास छोड़ी थी, मैं बिल्कुल उसके आगे से करूंगी, पर मैं आपको बीच बीच में बहुत सारी पिछली क्लासेस के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करती चलूंगी. सो बिफोर आई बिगिन एनी ऑफ द थिंग्स, आई हैव अ स्मॉल क्यूट लिटिल होमवर्क फॉर यू, विच यू ऑलवेज कीप ऑन सॉल्विंग एंड रिप्लाइंग टू मी इन द कमेंट सेक्शन. होमवर्क नंबर वन, वॉट इज द फंक्शन ऑफ दीस ciliary body. This is where I ended the last class. What is the function of ciliary body? Homework number two. What is, in one word, just in one word, isse zyada nahi, what is the function of the choroid? Oblique the uvea. Choroid mein nahi, mujhe uvea ka bataiye aap function. Done? Function of uvea. Chalo. So this is your small cute little homework for today, and I want the answers in the comment section. So chali, let us start today's super cool class. But before we begin the class, you need to know that you've got to download the learning app. It's very, very, very important. Isi ke through aapko humse judne ka bahut ek acha mauka milta hai. अगर आप ऐप डाउनलोड करते हो और हमारा अमेजिंग टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करते हो, तो आपको पता है कि आप और मैं मिलकर रोज बात कर सकते हो, और मैं आपको बता सकती हूं कि आगे आने वाली क्लासेस कौन सी हैं. प्लीज हमारी सक्सेस स्टोरीज देखिए और उनसे इंस्पायर हो जिए. राइट, वेदांतु मेडिकल मेड इजी के पेज को हमारे लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए. हमारे पास लॉन्ग टर्म कोर्सेज भी हैं, जो अगर आपने वी सेट का एग्जाम दिया होगा, यू कैन डेफिनेटली कम एंड बी अ पार्ट ऑफ आर लॉन्ग टर्म कोर्सेज, बोथ फॉर क्लास 11 एज वेल एज क्लास 12. सो विद दैट माय डियर किड्स, लेट्स स्टार्ट टुडेज क्लास विद द टॉपिक ऑफ रेटिना. राइट, रेटिना से आज की क्लास शुरू करते हैं. वॉट इज द रेटिना? द रेटिना इज द पार्ट विच इज इनर्वेटेड. वॉट डू यू अंडरस्टैंड बाय द वर्ड इनर्वेटेड? इनर्वेटेड मीन्स रेटिना इज अ पार्ट ऑफ द आई विच हैज नर्वस connections. So this is the part of your eye which has the ability for you to see the image. Right everybody, a delicate two-layered membrane, pigmented layer. एक delicate membrane है पहले, बहुत delicate है. अगर इसको damage हो जाता है तो vision में बहुत ज्यादा problem आएगी. Let's go slow, steady and sweet. So it's a very delicate membrane. It's pigmented layer. That means it has pigment. What is the definition of a pigment? If I have to write it here, a pigment is anything, you know it, my dear kids. जब मैंने आपको genetics कराया था, तब भी हमने skin color की बात करते हुए pigment के बारे में detail में discussion की थी. Pigment is anything which has the ability to absorb light. Anything which can absorb light is called a pigment. Right? So it's a pigmented layer, the outer layer that absorbs light and prevents its scattering. So iski do layer hai, first layer, or let me call it the outer layer. Click a snapshot please. First layer, which I'm calling the outer layer, is the pigmented layer. The pigmented layer has the ability to absorb light. So the light which gets scattered, agar light scattering ho rahi hai, scatter ho rahi hai, to ye image ko क्लियर नहीं करेगी, इमेज क्लियर नहीं होगी. तो इसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं. लिख लीजिए प्लीज, ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. और जो इनर लेयर है वो न्यूरल लेयर है. न्यूरल लेयर का मतलब है ये लेयर इनर्वेटेड है, मतलब ये लेयर ब्रेन तक जा रही है, और ये वो लेयर है जो इमेज बना सकती है. इज इट क्लियर? सो न्यूरल लेयर विच कंटेन्स फोटो रिसेप्ट that transduce light energy. Transduce means convert. तो inner layer में photo receptors हैं. photo
रिसेप्टर्स. फोटो का मतलब है लाइट और रिसेप्टर्स का मतलब है रिसीव करना. तो ये लाइट को रिसीव करते हैं और उसके इनपुट को एनालाइज करके हमें एक इमेज बनाकर देते हैं. एनी डाउट्स? बाइपोलर सेल्स, गैंग्लियन सेल्स, एमाक्राइन, हॉरिजॉन्टल सेल्स. लेट मी शो यू ऑल दीज सेल्स. प्लीज क्लिक अ स्नैपशॉट ऑफ दिस इमेज. चलिए, एनी डाउट्स? सो अभी तक हमने क्या पढ़ा? रेटिना की दो लेयर्स हैं. रेटिना की जो आउटर लेयर है वो पिगमेंटेड लेयर है. वो लाइट की स्कैटरिंग को एब्जॉर्ब करती है, लाइट की स्कैटरिंग को होने नहीं देती है, जिसकी वजह से इमेज जो है वो क्लियर बनती है. रेटिना के पास एक और लेयर है विच इज द न्यूरल लेयर, जो लाइट एनर्जी को ट्रांसड्यूस करती है, कन्वर्ट करती है इनटू अ फॉर्म ऑफ अ इमेज. एंड देयर आर वेरियस सेल्स विच डू इट. दीज आर ऑल नर्वस सेल्स. लेट्स लुक एट द नर्वस सेल्स इन डिटेल. लुक एट दिस ब्यूटिफुल फोटोग्राफ. फर्स्ट लुक हियर. सो दिस इज योर रेटिना. दिस is your retina. Can you see this part where the nerve will come and go? I will come to that part in more detail. Don't worry. So let's look at this. Ye choroid dikh raha hai aapko? I told you only one word, that choroid is vascular. Can you see these blood vessels and nerves? So it is a vascular part. It is going to supply the blood. Uske baad is the pigmented layer. Pigmented layer will absorb the backscattering so that the image can be made very, very sharp. Any doubts? Okay, now let's come to the neural layer. So neural layer is the one which will truly form the image. Cool. Let's look at that. Photoreceptor. Photo means light. Receptor मतलब उसको receive करना. So photoreceptor cells. Is it clear? Rods and cones. Rods rhodopsin के बने हैं. Dim light में मदद करते हैं. Dim light. और cones bright colored vision में हमारी मदद करते. Is it clear? Is it clear? अब ये वाले सेल्स देखो, बाइपोलर. मैं एक एक करके बना रही हूं, दिख रहा है? They have these two poles. So can I call them the bipolar? Yes. Any doubts? Only for coloring, I'm going to be using different shades of pen. Now, can you see this cell is actually not vertical but horizontal? So can you see this cell will be called horizontal? Look at the placement, look at the position of the cell. Perfect. नीचे की layer में एक और cell होता है जो यहां purple color का बना है, लगभग horizontal. This is integrating two bipolar neurons. It's called the amacrine cells. The one which forms a small neural network. I'm going to make that with a black colored pen. Which is integrating with a lot of nerves. और एक छोटा सा neural network बना रहा है, गार्ड सी बना रहा है, is called the ganglion cells. Horizontal, bipolar, amacrine, ganglion. Four types of cells present in the retina to make an image. Is that clear? On my screen now. Come on. Clear? Click a snapshot, please. Click a snapshot, please. Done? Perfect. So now let us move ahead and see the retina, ganglion cells and the optic disc. Ganglion cells जो होते हैं, जैसा कि अभी हमने देखा, they run on the inner surface of the retina, retina की अंदर की सतह पे घूमते हैं. ये ganglion cells ही इकट्ठे होके गांठ बना के integrate करके information को, सारी की सारी information को leave करेंगे as the optic nerve. तो सारी इंफॉर्मेशन लाइट के फॉर्म में आई, गैंग्लियन सेल्स पे पड़ी. गैंग्लियन सेल्स ने उस सारी लाइट की इंफॉर्मेशन को इंटीग्रेट किया और दे विल लीव द आई एज द ऑप्टिक नर्व विच विल गो टू द ब्रेन एंड मेक अ इमेज.
any doubts. So simple. Light eye, let's look at it. The light carrying information falls on the eye. Ganglionic cells par pahunchi. Ganglionic cells ka naam hota hai gaath ganglion. So input output ko pura dekhenge, integrate karenge information. Usme se jo information nikalne wali hogi, jo bhi cheez gather information karne wali hogi, usko lenge and they will leave the brain as the optic nerve. ऑप्टिक डिस्क एक साइट है जहां पे ऑप्टिक नर्व लीव्स द आई. तो मैंने आपको जैसे बताया था कि इस पॉइंट पे अगर ऑप्टिक नर्व जा रही है, इस पॉइंट पे कोई भी फोटोरिसेप्टर रॉड्स एंड कॉन्स नहीं होंगे. सो बट ऑब्वियसली आपके लिए इंफॉर्मेशन को मतलब रिसीव करना मुश्किल है. दैट ऑल्सो इज अ एरिया वेर देर आर नो फोटो रिसेप्टर्स. इट देयर फॉर यहां पर कोई भी इंफॉर्मेशन जैसे मैं आपको बोल रही हूं रिसीव नहीं हो पाएगी. यू विल नॉट इन वेरी वेरी सिंपल वर्ड यहां पर आप कुछ देख ही नहीं पाओगे. दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड द ब्लाइंड स्पॉट. सो ब्लाइंड स्पॉट माई डियर किड्स, इट्स एन एमसीक्यू क्वेश्चन एटलीस्ट 20 टाइम्स. ब्लाइंड स्पॉट इज दैट पार्ट ऑफ द आई जहां पर ऑप्टिक नर्व एग्जिट कर रही है या एंटर कर रही है, एक ही पॉइंट होता है. राइट लीव्स द आई. तो यहां पर अगर ऑप्टिक नर्व यहां से जा रही है तो यहां पे कोई भी फोटो रिसेप्टर नहीं होगा, जगह ही नहीं है. वो सिर्फ एक टनल है जहां से ऑप्टिक नर्व जा रही है. तो इसीलिए इस एरिया को ब्लाइंड स्पॉट भी कहते हैं. चलिए, सो लेट्स मूव अहेड. राइट, सी दिस, सच अ ब्यूटिफुल डायग्राम. सो दिस इज द पॉइंट वेयर द ऑप्टिक नर्व इज गोइंग एंड हियर एट दिस पॉइंट यू विल हैव नो फोटो receptors. Is it clear? And therefore we call it the blind spot. Done everybody? So if you just have to revise it, सबसे पीछे pigmented layer of retina. आपको मैंने बोला ये back scattering avoid करती है. कितनी बार मैं बता चुकी हूं, direct MCQ question आएगा, it avoids back scattering. And this is the nervous layer of the retina which can integrate information. Perfecto. Retinal photoreceptors, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूं, photoreceptor means anything which can receive input from light. So photoreceptors, rods. Rods are the ones which respond to dim light. They are made up of vitamin A. They are made up of a protein by the name of rhodopsin, जो retinal से बना है. They are used for peripheral or dim light vision. Cones are the ones which use colors. जितना भी आप retina display देखिए, iPhone की बात करिए, iPad की बात करिए, you have retina display, you have the ability to see so many colors. All of that is because of the ability of the eye to have maximum cones. So through the cones, my dear kids, we respond to bright light. Right? We respond to very very bright light. Have high acuity color vision. मतलब एक color को दूसरे कलर से सेपरेट करने की एबिलिटी, बहुत ज्यादा फाइन इमेज बनाने की एबिलिटी. इट इज फाउंड इन द मैक्यूला लूटिया. दे आर कॉन्सेंट्रेटेड इन द फोविया सेंट्रालिस. राइट, एक एरिया होता है फोविया सेंट्रालिस जहां हम ब्राइटेस्ट इमेज बना सकते हैं. ये जो एरिया फोविया सेंट्रालिस जहां हम ब्राइटेस्ट इमेज बना सकते हैं, दैट्स बिकॉज दे हैव द मैक्सिमम नंबर ऑफ कॉन्स. Maximum cones. Is it clear? So that area could be called the fovea centralis. So simple. Chaliye, let's move ahead. Ye dekho, dikha bhi deti hu. So this will be your blind spot. Let's use another color pen. Let's use a black pen. Cool. So ye aapka blind spot. Aur ye aapka fovea centralis. This is the point where you could make the brightest image. Any doubts? Any doubts? वो डायग्राम देखिए, आपको गैंग्लियन सेल्स, बाइपोलर सेल्स नजर आ रहे हैं. राइट, सो गैंग्लियन सेल्स, बाइपोलर सेल्स, हॉरिजॉन्टल सेल्स, एमोक्राइन सेल्स आर ऑल नर्वस सेल्स ऑफ द आई. लेट अस मूव अहेड. ब्लड सप्लाई टू द रेटिना. द न्यूरल रेटिना रिसीव्स इट्स ब्लड सप्लाई. न्यूरल रेटिना मतलब वो रेटिना जिसको हमने नर्वस सप्लाई दिया है. So the neural retina receives its blood supply from two sources. जिसको भी हमने nervous supply दिया है, हमने उसको दो sources से. Yes, कौन से है वो दो sources? Outer third, बाहर का एक तिहाई हिस्सा. Outer third, let me write it here. Outer third. So outer part,
और एक इनर पार्ट मान लेते हैं, आउटर थर्ड कोरोइड से लेगा एंड इनर थर्ड के लिए एक स्पेसिफिक सेंट्रल आर्टरी और वेन होगी। ये क्वेश्चंस आप अगर कभी KVPY इंटरनेशनल बायोलॉजी जिसके लिए हमारी क्लासेस चल रही हैं, तो ये क्वेश्चंस उनमें आ सकते हैं। आउटर थर्ड कोरोइड से सप्लाई लेगा और इनर थर्ड के लिए स्पेसिफिकली यू विल हैव सेंट्रल आर्टरी एंड वेन। एनी डाउट्स? चलो बच्चों, सो विद दैट लेट अस मूव अहेड। इनर चेंबर्स एंड फ्लूइड, आई के पास चेंबर्स ऑफ फ्लूइड्स है। पिछली क्लास में आई वेरी क्लियरली रिमेंबर दैट आई टोल्ड यू दैट वी हैव द एबिलिटी टू डिवाइड द आई इनटू अ एंटीरियर चेंबर एंड अ पोस्टीरियर चेंबर। आपने कभी पानी के गुब्बारे देखे? आई एम श्योर आपने देखे होंगे। तो ये जो पानी के गुब्बारे होते हैं, इन गुब्बारों में यू इट्स अ वेरी वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट। पानी के जो गुब्बारे, अगर आप इनमें कम पानी भरोगे तो ये पिचक जाएंगे, या अगर आप गुब्बारा नॉर्मल बलून्स भी लेकर आइए तो अगर आपके नॉर्मल बलून्स है एंड द एयर इज लेस दे बिकम लिटिल स्क्विश्ड, बट अगर उनमें हवा प्रॉपर है तो वो अच्छे से दे आर यू नो बिग एंड नाइस बलून्स। राइट एवरीबडी? सिमिलरली द आई, टू मेंटेन द शेप ऑफ द आई, टू मेंटेन दिस पर्टिकुलर शेप ऑफ द आई, what's happening? Okay, perfect. So maintaining the shape of the eye, it needs to be filled with a liquid. It is only when the eye is full of this liquid will the shape of the eye be maintained. Are you getting my point? So the shape of the eye will only be maintained if you have a liquid inside the eye. So the lens is the one which separates the internal eye. Lens ki wajah se, अगर मान लो ये आपका लेंस हम मान लेते हैं, इट सेपरेट्स द आई। आर यू अंडरस्टैंडिंग? सो लेंस जो है आपका, उसने आपकी आई को एंटीरियर और पोस्टीरियर सेगमेंट्स या चेंबर्स में डिवाइड कर दिया है। द लेंस हैज डिवाइडेड द आई इनटू अ एंटीरियर एंड अ पोस्टीरियर चेंबर। द पोस्टीरियर चेंबर इज फिल्ड, ये पोस्टीरियर मान लेते हैं हम ऑब्वियसली पीछे की तरफ, एंड ये एंटीरियर। सो द पोस्टीरियर सेगमेंट इज फिल्ड विथ क्लियर, मतलब ये इमेज फॉर्मेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं करेगा, ये हेजी लिक्विड नहीं है, ये क्लियर लिक्विड है, कॉल्ड द विट्रियस ह्यूमर। इट ट्रांसमिट्स लाइट, ये लाइट को जाने देगा। वाई? बिकॉज इट इज अ क्लियर लिक्विड। आर यू अंडरस्टैंडिंग माई पॉइंट? ये क्लियर है, इसमें कोई भी सस्पेंशन नहीं है, ये हेजी नहीं है, ये एकदम क्लियर लिक्विड है, लाइट को ट्रांसमिट करेगा। इट सपोर्ट्स the posterior surface of the lens, ये lens की posterior surface को यहां से support करेगा, lens की shape maintain करने में हमारी मदद करेगा, ये यहां पर neural retina को भी अच्छे से चिपका के रखेगा। Right? Contributes to intraocular pressure. So if I have to explain this to you once again, how will I explain this to you? Let's do that with the help of a diagram. Right? Okay. तो मान लीजिए कि ये आपका आई है और ये आपका लेंस है। इट्स वेरी सिंपल, ये आपका फ्लूइड भर देते हैं इसके अंदर, ब्लू कलर से ही भर देते हैं, इजी टू रिमेंबर। ये आपका फ्लूइड है, राइट? पोस्टीरियर फ्लूइड, जिसको क्लियर फ्लूइड है, इसको मैं विट्रस ह्यूमर भी कहती हूं। लेट मी राइट इट डाउन। सो दिस इज द पोस्टीरियर चेंबर। You know the posterior chamber has to have a fluid by the name of vitreous liquid. Cool, everybody? Is it cool? Are you understanding? और इसके अंदर जो fluid है, वो fluid, अब मैं green pen से आपको समझाती हूं, इस lens को इसकी shape पे रखेगा, यहां pressure लगाएगा, intraocular pressure भी लगाएगा eye के अंदर, तो वो lens को उसकी जगह रखेगा और यहां भी pressure लगाएगा ताकि वो रेटिना को भी उसकी जगह रहने दे। दीज आर द टू वेरी इंपॉर्टेंट फंक्शंस ऑफ द विट्रस फ्लूइड। एंटीरियर, अगर यहां है ये आपका एंटीरियर चेंबर है जहां आगे का फ्लूइड होगा, बहुत सिंपल सी बात है, राइट एवरीबडी? बिटवीन द कॉर्निया एंड द आयरिस, पोस्टीरियर इज बिटवीन द आयरिस एंड द लेंस। तो एक कॉर्निया और आयरिस, एक्वस ह्यूमर जो आगे का फ्लूइड है आपका बच्चों, इट्स अ प्लाज्मा लाइक फ्लूइड दैट फिल्स द एंटीरियर सेगमेंट,
राइट एंटीरियर सेगमेंट प्लाज्मा लाइक है, प्लाज्मा में सस्पेंडेड पार्टिकल्स भी होते हैं, इतना ज्यादा क्लियर नहीं होगा, क्लियर फ्लूइड होता है बट पीछे वाला फ्लूइड और भी ज्यादा क्लियर होता है. डन. यहां पे कैनाल होता है, कहीं आगे की आंख सूज के ऐसे बाहर ना आ जाए, बड़ी ना हो जाए, आगे की आंख सूज के बाहर ना आ जाए, तो यहां एक कैनाल होता है, उस कैनाल का नाम होता है कैनाल ऑफ श्लेम. इस कैनाल से ड्रेन आउट हो जाता है. इट सपोर्ट्स नरिशेस एंड रिमूव्स वेस्ट फ्रॉम द आई. सो इसके अंदर ऑक्सीजन डिफ्यूज करके आएगा. इट विल सपोर्ट द आई, इट विल मेंटेन द शेप ऑफ द आई, इट विल नरिश द आई एंड इट विल रिमूव एनी वेस्ट एंड ड्रेन थ्रू द कैनाल ऑफ श्लेम. दिस कुड बी अ एमसीक्यू क्वेश्चन. एनी डाउट्स? कूल. चलिए सो लेट अस मूव अहेड. एंटीरियर सेगमेंट ये रहा, आपको ये दिख रहा है छोटा सा, राइट? यहां पे ऐसे कैनाल ऑफ श्लेम, यहां से वो ड्रेन आउट हो जाएगा. तो ये रहा आपका एंटीरियर चेंबर और ये रहा आपका पोस्टीरियर चेंबर. दे डिवाइडेड इनटू टू चेंबर्स विद द हेल्प ऑफ द आयरिस. इसके आगे एंटीरियर चेंबर, पीछे पोस्टीरियर चेंबर. एनी डाउट? तो ब्यूटिफुल डायग्राम देखिए, कलर्ड पार्ट आपका आयरिस है, ये आपका लेंस है, लेंस को सीलियरी बॉडी और कोरोइड प्लेक्सस पीछे से सपोर्ट कर रहा है, ये आपका सीलियरी प्रोसेस है जो लेंस को उसकी जगह पर पकड़ के रखा हुआ है, राइट? कॉर्निया है, कलर्ड, यू नो द ट्रांसपेरेंट पोर्शन इन फ्रंट ऑफ द कलर्ड पोर्शन, द ओपनिंग इज कॉल्ड प्यूपिल विच विल अलाउ द लाइट टू पास. वी हैव डन ऑल ऑफ दैट इन डिटेल. तो चलिए अब आते हैं स्पेसिफिक प्रोटीन्स पे, स्पेसिफिक चीजों पे जो हमें नाइट विजन और डे विजन करवाते हैं. रॉड्स आर दीज पार्ट्स ऑफ द आईज विच आर वेरी वेरी सेंसिटिव टू डिम लाइट. अगर कहीं पर भी डिम लाइट है, यू रिक्वायर रॉड्स टू सी इन द नाइट. ऑब्लिक डिम लाइट विजन. रॉड्स के बिना आपको, अगर रॉड्स आपकी बॉडी में कम है, नाइट ब्लाइंडनेस, निक्टलोपिया हो सकता है, बिकॉज दे आर द ओनली वंस विच हेल्प यू टू सी इन द नाइट, राइट? नाइट विजन के लिए अगर रॉड्स कम है, जैसा कि मैंने अभी आपको बोला, तो वो आदमी निक्टलोपिया से सफर कर सकता है. दे एब्सॉर्ब ऑल वेवलेंथ्स ऑफ विजिबल लाइट. They receive input in gray tones only. Sum of visual input from many rods feeds into a single ganglion cells. सिर्फ dim vision करते हैं, gray इनमें कोई भी color नहीं होता है. Please take a snapshot. I'm moving aside. Please take a snapshot. इनमें कोई भी color नहीं होता, सिर्फ gray tones होते हैं. ये अपनी सारी information एक single ganglion cell को feed करते हैं और ये बहुत ही fuzzy, जैसे हमें रात को दिखाई देता है, shape नजर आएगी, हमें clarity नजर नहीं आएगी, हमें रंग दिखाई नहीं देंगे, इनडिस्टिंक्ट, हमें एग्जैक्टली पता नहीं चलेगा क्या है, बहुत ही धुंधली सी इमेज बनाने में हमारी मदद करता है. चलिए आगे. कॉन्स, ये हमारी ब्राइट लाइट को हमें देखने के लिए जरूरी होते हैं, राइट? नीड वेरी वेरी ब्राइट लाइट फॉर एक्टिवेशन. अगर आपने दिन में देखना है, ब्राइट लाइट में देखना है, तो आपको क्या चाहिए होंगे? कॉन्स. यस, दे हैव पिगमेंट्स दैट फर्निश विविड, बहुत रंग बिरंगा, जिसमें बहुत ज्यादा कलर्स हो, एक्सट्रीमली विविड, वेरी वेरी कलरफुल. हर एक, क्योंकि ये इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन पास करते हैं, हर एक कोन आपको कलर्ड विजन में हेल्प करता है, वो भी ब्राइट कलर्ड में. इसलिए एक एक कोन एक एक गैंग्लियन सेल के साथ साइनैप्स करता है. जबकि आपको मैंने अभी बताया, जबकि जो रॉड्स हैं वो बहुत सारे एक के साथ साइनैप्स करेंगे, क्योंकि उनको तो डिम लाइट में देखना है, उनको क्लियर इमेज नहीं देनी है, बट यहां पे इसको बहुत क्लियर इमेज देनी है. इसीलिए एक एक कोन एक एक गैंग्लियन सेल के साथ जो है वो साइनैप्स करेगा. बहुत हाई रेजोल्यूशन है इसका, तो मान लीजिए अल्ट्रा HD टाइप का रेजोल्यूशन है, जहां बहुत ज्यादा क्लियर चीजें देख सकते. अब हम मूव करते हैं एक फाइनल और इंपॉर्टेंट सेंस ऑर्गन्स में, जो अगले 15-20 मिनट में मैं आपको करवा दूंगी, विच इज द ईयर. तो मैंने आपको जितने भी सेंस ऑर्गन्स कराए हैं, या पिछली क्लास में और आज में जो भी कराए, 100% इसमें से एमसीक्यू आएगा, इसमें कोई भी डाउट
नहीं है, कोई डाउट मत रखना, 100% MCQs आएंगे. ईयर, द ईयर इज नॉट ओनली इंपॉर्टेंट फॉर हियरिंग बट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर बैलेंस इक्विलिब्रियम ऑल्सो. अगर आप मेरी गो राउंड में बैठे हो, गोल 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 चक्कर काट रहे हो, तो डेफिनेटली थोड़ी देर बाद आपको डिजीनेस और चक्कर आने लगेंगे. द थ्री पार्ट्स ऑफ द ईयर आर द इनर ईयर, द आउटर ईयर एंड द middle ear. These are the three parts of the ear. The outer and middle ear are involved with hearing. The inner ear functions in both hearing and equilibrium. So outer and middle, outer ear and middle ear are for hearing. But jo inner ear hota hai, jisme fluid hota hai, isi fluid ka bahut important kaam hai equilibrium maintain karne mein. To agar aap gol gol chakkar kaat rahe ho, to ye jo fluid hai, jisko hum endolymph aur perilymph kehte hai, jo main aaj ki class mein aapko detail mein karaungi, ye fluid move kar jata hai. और इसी फ्लूइड के मूवमेंट के चक्कर में, इसी फ्लूइड के हिलने के चक्कर में हमारा इक्विलिब्रियम बिगड़ जाता है. तो चलो शुरू करते हैं आज की ऑसम क्लास. यस, ऑन द ईयर एंड हियरिंग एंड इक्विलिब्रियम. तो ये आपको दिखाई दे रहा है ईयर का डायग्राम, ये आपका ऑरिकल है, राइट? ईयर का पिन्ना है जो साउंड वेव्स को कैच करेगा और साउंड वेव्स को अंदर की तरफ डायरेक्ट करेगा. और यहां पे ऐसे ऐसे करती हूं, साउंड वेव्स पहुंच जाएंगे और हिट करेंगी टिम्पैनम पर, जिसको हम सिंपल लैंग्वेज में कान का पर्दा कहते हैं. इसके बाद जो साउंड वेव है वो मिडिल ईयर में पहुंच जाएगी. मिडिल ईयर में होती है तीन ऑसिकल्स. दीज आर द स्मॉलेस्ट बोन्स ऑफ द ईयर. सबसे पहला होता है हैमर शेप. आपको शेप भी नजर आ रही होगी, हैमर शेप, हैमर. इसको कहते हैं मेलियस. इसके लिए मैं आपको बहुत सिंपल एक वर्ड बता रही हूं, मिस हैज मेलियस हैमर शेप्ड. डन. इनकस एनविल शेप्ड. और स्टिरअप स्टेपीस. Is it clear? Hammer, malleus, anvil, incus, stirrup is talus. Malleus, incus, stapes are the three ear ossicles. Malleus, incus, stapes. Stapes is stirrup. Stirrup is आपके belt का buckle वाला shape. Stirrup. आपकी जो belt का buckle होता है, आप देखिए, इसी shape का buckle होता है. ये है stirrup. Right? Incus is, आपने कभी देखा है वो? दैट इंस्ट्रूमेंट जो वो यूज करते हैं कई बार, यू नो, मेटल को पिघला के ज्वाइन करने के लिए, कई बार गांव में छोटी जगहों में होता है, ऐसे ऐसे उसको पैर से मारते हैं तो वो ऐसे ग्रामोफोन की तरह ऐसे खुलता है और बंद होता है. सो मेलियस हैमर शेप्ड, एनविल, इनकस, स्टिरअप, स्टेपीज. इज इट क्लियर? डन. ये आपकी ईयर ऑसिकल्स है. क्या? ये मिडल ईयर की ईयर ऑसिकल्स. स्टेपीज जो है आपकी सबसे छोटी ईयर ऑसिकल है. फाइनली इंफॉर्मेशन थ्रू द ओवल विंडो. तो ये आपको दिखाई दे रहा है स्टिरअप स्टेपीज का. ये स्टेपीज का जो स्टिरअप है, हम ग्रीन या ब्लू पेन पे आ जाते हैं, ये इस विंडो पे हिट कर रहा है, ब्लू कलर की जो विंडो मैंने बनाई है. तो ये जो विंडो है, ये विंडो इनर ईयर पे खुल रही है और इस विंडो का नाम होता है ओवल विंडो. तो ये जो ऑरिकल है, इसने साउंड वेव्स को ट्रैप किया. रेड पेन पे आ जाते हैं या ब्लैक पे ही आ जाते हैं, इजी दिखाई देगा. इसने साउंड वेव्स को ट्रैप किया, राइट? आगे बहुत डायग्राम है, मैं आपको डिटेल में कराने वाली हूं, डोंट वरी. तो इसने साउंड वेव्स को ट्रैप किया. साउंड वेव्स दोबारा लिख देते, किसको ट्रैप किया पूरा लिख देती हूं. इट ट्रैप्स द साउंड वेव्स. डन एवरीबॉडी? ठीक है. और इसे साउंड वेव्स को डायरेक्ट कर दिया आपके टिम्पैनम ईयर केनाल के अंदर, राइट? ये जो यहां पे एक होल है जिसके थ्रू साउंड वेव्स अंदर जाएंगी, ये इट्स कॉल्ड द एक्सटर्नल अकूस्टिक मियाटस. एक्सटर्नल मतलब बाहर का, अकूस्टिक मतलब साउंड, मियाटस मींस अ ओपनिंग. सो एक्सटर्नल अकूस्टिक मियाटस से साउंड वेव्स जो है वो अंदर गई. साउंड वेव्स जब अंदर जा रही है, लाइक दिस लाइक दिस लाइक दिस, दे आर मूविंग इन दिस टनल. इस टनल में ऑयल ग्लैंड्स होंगे which have been modified to form wax, ceruminous glands. So, ये जो ceruminous glands हैं, ये modify हो चुके हैं wax produce करने के लिए. इसके अलावा skin, epidermis, hair follicle, ये सारी चीजें होंगी. Finally, वो tympanum और ear drum, कान का पर्दा जैसे मैंने अभी आपको बोला था, उसको hit करेगा. उसके बाद जाएगा, hit करेगा आपके ossicles को middle ear में. मेलियस इनका स्टेपीज. स्टेपीज हिट करेगी आपकी ओवल विंडो. तो यहां पे ड्रम वाला हो रहा है, ढुम
डम डम डम. तो ये जो साउंड वेव्स लाके टिम्पैनम पे लग रहे हैं, ये आ गए यहां, क्या प्रोड्यूस कर रहा है? वाइब्रेशंस. और वो वाइब्रेशंस यहां क्या हो रही है? ईयर ऑसिकल्स उन वाइब्रेशंस को क्या कर रहे हैं? एम्पलीफाई, बढ़ा रहे हैं ताकि हमें सुनाई दे सके. ईयर ऑसिकल्स का काम ही होता है एक से दूसरा, दूसरे से तीसरा, ढुम ढम ढम ढम. इन्होंने वाइब्रेशंस को क्या किया? एम्पलीफाई. फाइनली वाइब्रेशंस कहां पहुंच गई? ओवल विंडो. ओवल विंडो में आपको ये तीन सेमी सर्कुलर कनाल नजर आ रहे हैं. मैं आपको ये रेड कलर से या ग्रीन कलर से तीन सेमी सर्कुलर कनाल बना के दिखाती हूं. एक, दो, तीन. दिखाई दे रहे? इन सेमी सर्कुलर कनाल के अंदर फ्लूइड होगा. इन कनाल्स के अंदर जो फ्लूइड होता है उसको हम एंडोलिम्फ कहते हैं, और इनके बाहर जो फ्लूइड होता है उसको हम पेरिलिम्फ कहते हैं. तो आप बस मुझे इतना बता दीजिए, सच अ ब्यूटीफुल डायग्राम, सबको नजर आ रहा है तीन सेमी सर्कुलर कनाल्स? मैं दोबारा रिपीट करती हूं. तो ये आपका कान का पिन्ना है जो ईयर वाइब्रेशंस को पकड़ेगा, साउंड वाइब्रेशंस को. ये एक्सटर्नल अकुस्टिक मियाटस है, इससे कनाल के अंदर वाइब्रेशंस जा रही है, साउंड वेव जा रही है. अभी तक वाइब्रेशंस प्रोड्यूस नहीं हो रही है, साउंड वेव्स जा रही हैं. साउंड वेव जाके ईयर ड्रम को हिट कर रही हैं. डम वेव जब हिट करती है ढम, तो क्या प्रोड्यूस कर रहा है? वाइब्रेशंस. आपने स्कूल में कभी ड्रम बजाया है? तो वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होती हैं. वाइब्रेशंस कौन पकड़ता है? ईयर ऑसिकल्स. कितनी ईयर ऑसिकल्स? तीन. सबसे छोटी कौन है? स्टेपीज. So, क्या क्या है? मेलियस इनकस टेपीज, मिस हैज, मैंने इनकी शेप भी आपको लिख दी है. मेलियस इनकस टेपीज ईयर ऑसिकल्स के नाम है. हैमर एनविल स्टिरप इनकी शेप है. स्टेपीज सबसे छोटी है. स्टेपीज जाके कहां खुल रही है? ओवल विंडो. ओवल विंडो कहां लीड कर रही है? इनर और द इंटरनल ईयर. तीन आपके पास सेमी सर्कुलर कनाल्स हैं. इन सेमी सर्कुलर कनाल्स के अंदर वाला फ्लूइड कहलाएगा एंडोलिम्फ, बाहर वाला फ्लूइड कहलाएगा पेरिलिम्फ. तो इन फ्लूइड में हो रही है वाइब्रेशंस प्रोड्यूस. वो वाइब्रेशंस फाइनली सेमी सर्कुलर के बाद इस गोल पार्ट में जा रही है जिसको हम कॉक्लिया कहते हैं, और इस कॉक्लिया के अंदर बैठा हुआ है ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई, और ये ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई कनेक्टेड है वेस्टिबुलो कॉक्लियर नर्व के साथ, जो फाइनली ब्रेन पर सिग्नल लेकर जा रही है. तो चलिए ये सब हम और डिटेल में देखते हैं, तब तक आप इसका एक छोटा सा स्नैपशॉट ले लीजिए. चलिए, परफेक्ट. तो चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं. यस एवरीबॉडी, तो जैसा कि मैंने आपको बोला था, ये आपका इंटरनल ईयर की बिगिनिंग है, मतलब इंटरनल ईयर तक पहुंचने के लिए आपको यहां से जाना पड़ेगा. ये आपका आउटर ईयर है. आउटर ईयर में जो ये पार्ट आपको दिखाई देता है, ये ऑरिकल और पिन्ना होता है. ये इलास्टिक कार्टिलेज का बना होता है. ये एमसीक्यू क्वेश्चन है. ये साउंड वेव्स को डायरेक्ट करता है कैनाल के अंदर थ्रू दिस ओपनिंग. इस ओपनिंग का नाम मैंने अभी आपको बताया. क्या नाम है इस ओपनिंग का? नाम है एक्सटर्नल अकूस्टिक मियाटस. मैं लिख देती हूं, एक्सटर्नल लिखिए मेरे साथ, एमसीक्यू में आता है. अकूस्टिक्स मतलब सुनने में मदद करने वाला, मियाटस, एक्सटर्नल अकूस्टिक मियाटस. एनी डाउट्स? समझ में आ गया? यस, ये रहा आपका एक्सटर्नल अकूस्टिक मियाटस. एनी डाउट्स? राइट, एक्सटर्नल ऑडिटरी कह लो, अकूस्टिक कह लो. तो यहां से एक ट्यूब जाएगी फ्रॉम ऑरिकल टू ईयर ड्रम. ईयर ड्रम का मैंने अभी आपको नाम बताया, टिम्पैनम. ये ईयर ड्रम का नाम है. इसमें मैंने आपको बोला स्किन सेबेशियस ग्लैंड्स है. मैंने आपको बोला सेबेशियस तो ऑयल सिक्रीट करते हैं. इन ऑयल ग्लैंड्स को मैंने कर दिया है मॉडिफाई टू सिक्रीट सीबम. सीबम, राइट? इनको मॉडिफाई, ये तो सिबेश, तो इनको मॉडिफाई करके मैंने क्या बोल दिया है? सेरुमिना. सीबम तो, या जो क्या है, वैक्स. दिखाई दे रहा है? पेन चेंज कर लेती हूं, पेन चेंज कर लेती हूं. तो ये मॉडिफाई होकर क्या बन गए? सेरुमिनस ग्लैंड्स, जो कि क्या है मेरे लिए? वैक्स सिक्रीट करेंगे. टिम्पैनिक ये आगे जाएगा, फाइनली कहां पे जाके हिट करेगा? टिम्पैनम और ईयर ड्रम पे, और वहां से शुरू हो जाएगा मेलियस इनकस स्टेपीज की कहानी. तो ये आपका पूरा ये पार्ट एंटी हेलिक्स कहलाता है. ये छोटा सा यहाँ गोल पार्ट होता है जो एंटी ट्रेगस कहलाता है. इंट्रोट्रेजिकल नॉच होती है. इसको याद करने की कोई जरूरत नहीं, बड़े सुंदर सा डायग्राम है, देख लीजिए, पर याद करने की जरूरत नहीं है. तो चलो लेट अस मूव अहेड. फाइनली देखो कितना ज्यादा ब्यूटिफुल डायग्राम है, दिख रहा है आपको कितना ज्यादा? तो ये देखिए फाइनली
ये देखिए मेलियस इनका स्टेपीज राइट, और वो फाइनली मूव कहाँ होगा, सेमी सर्कुलर कैनाल्स पे हिट कर रहा होगा। ये देखो कितना ब्यूटीफुल डायग्राम, देखो ये और ये देखो, क्या ये आपको स्टेपीज नजर आ रहा है? बस मुझे हाँ या ना बोलो, क्या वो आपको स्टेपीज नजर आ रहा है? आई एम श्योर आपको स्टेपीज नजर आ रहा है, और स्टेपीज जाकर ओवल विंडो पर अटैच हो रहा है। डन एवरीबडी, परफेक्ट। सो अभी इनर ईयर पे, मिडिल ईयर आपको पता है मेलियस इनका स्टेपीज हैज का बना है, जो इनर ईयर होता है ना आपका इनर ईयर, उसमें ये बोन है, मान लो ये बोन है, ये बोन का नेटवर्क ऐसा, तो इसको मैं कह देती हूं बोनी लैबरिंथ, ये बोनी पार्ट है, बोनी लैबरिंथ होता है मेज, नेटवर्क मेज, ढूंढते रह जाओगे वाली मेज, तो इसके ही अंदर, या रेड पेन हो गया मैं आपको ग्रीन, इसके ही अंदर इसी शेप के तीन कनाल बने हैं। तो जो ये है, जैसे बेटा ये कनाल है, मान लो ये एक कनाल, ये कनाल्स है मान लो सेमी सर्कुलर का, तो इनके बाहर अगर हड्डी होगी तो वो भी तो इसी शेप की होगी, इनके बाहर अगर हड्डी होगी तो वो भी तो इसी शेप की होगी, देखो तो सही, इज इट नॉट। सो क्या मैं कह सकती हूं कि मेरे पास नेटवर्क में एक बोनी पार्ट है और एक मेम्ब्रेन है जो एक दूसरे में फिट हुए पड़े हैं, और मैंने आपको बोला बोनी का जो लिक्विड होगा वो पेरिलिम्फ और मेम्ब्रेन का जो लिक्विड होगा एंडोलिम्फ, नजर आ रहा है ब्लू कलर का पेन राइट? तो ये बोनी है और ये मेम्ब्रेन है और वो ऐसे फिट हो रहे हैं, इज इट क्लियर राइट? टॉर्चुअस मतलब जंजाल वाले, फैलते ही जा रहे हैं बोन के अंदर होता है। टेम्पोरल बोन मीन्स ये वाली, दिस बोन, दिस इज योर टेम्पोरल बोन राइट? और इनके अंदर है आपके सेमी सर्कुलर कनाल, वेस्टिब्यूल, कॉकलिया, सब कुछ, ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई कॉकलिया के अंदर होगा। व्हाट इज कॉकलिया? दिस इज योर कॉकलिया, इसके अंदर यहां पे होगा आपका ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई। चलिए पेन चेंज कर लेते हैं, रेड कलर का कर लेते हैं। तो आपको ये मैंने पहले ही बता दिया है, क्लियर कर दिया है कि जो फ्लूइड होता है बोन के अंदर, बोन बाहर है, बोन आउटसाइड है, मेम्ब्रेन इनसाइड है, तो जो मेम्ब्रेन के अंदर का फ्लूइड है एंडोलिम्फ, जो बोन के बाहर वाला फ्लूइड है बाहर का एंड पेरिलिम्फ, और ये आपके अंदर की तरफ मेम्ब्रेन होगी, और आपको पता है बोन बाहर अगर इस शेप की बोन है तो मेम्ब्रेन भी तो इसी शेप की होगी, तभी तो वो फिट होगा। तो ये अंदर का मेम्ब्रेन, ये बाहर की बोन, मेम्ब्रेन में एंडोलिम्फ, बाहर की तरफ पेरिलिम्फ, और ये जो एंडोलिम्फ है ये पोटेशियम रिच फ्लूइड है ताकि हम नर्वस सिग्नल्स को कंडक्ट कर सके। एनी डाउट्स? सो ये ब्यूटिफुल डायग्राम देखिए, सिर्फ ये डायग्राम देखिए, इज इट क्लियर राइट? तो आपको पता है ये रही आपकी ओवल विंडो, ओवल विंडो पे कौन आके टकराएगा, यहां तक कौन वाइब्रेशंस लेकर आएगा, कौन आया था यहां पर वाइब्रेशंस लेकर जो ओवल विंडो पे टकराया था, मेलियस से आया, इनकस से आया, स्टेपीज वाइब्रेशन लेकर ओवल विंडो पे आया। ओवल विंडो पे जैसे ही आया, ये तीन सेमी सर्कुलर कनाल्स नजर आ रहे हैं, इन सेमी सर्कुलर कनाल्स के अंदर क्या है फ्लूइड, उस फ्लूइड का नाम है एंडोलिम्फ, तो जैसे ही वाइब्रेशंस आएंगी एंडोलिम्फ करेगा मूव, और वो इंपल्स जब ये मूव करेगा वहां बहुत छोटे हेयर लाइक सीलिया होंगे, हेयर लाइक सीलिया, तो जब भी ये मूव करेगा वो सीलिया क्या करेंगे, इंपल्स को कैच, जिसकी वजह से हम देख पाएंगे, सुन मतलब इन द सेंस कि सुन पाएंगे, फील कर पाएंगे क्या भी हो रहा है, देखना तो ऑब्वियसली आई का काम है। इज इट क्लियर? तो क्या आपको नजर आ रहा है ब्राउन कलर का पार्ट, डायग्राम देखो ये ब्राउन कलर, इसके बाहर ये देखो, लुक एट दिस ब्यूटिफुल डायग्राम, ये जो पार्ट है ये बोन है, जैसे जैसे मेम्ब्रेन जा रही है ये बोन है, जो आपका बोन के अंदर का फ्लूइड क्या है पेरिलिम्फ, पर्पल कलर का पार्ट क्या है मेम्ब्रेन, मेम्ब्रेन के अंदर का फ्लूइड क्या है एंडोलिम्फ, सो ये अंदर वाला फ्लूइड क्या है एंडोलिम्फ, ये बोन वाला बाहर वाला फ्लूइड क्या है पेरिलिम्फ,
और दोनों मिलकर सिग्नल को कैच करेंगे। सबसे पहले से कि पहले मैं आपको कुछ और कराऊं, आप एक चीज ये देखो, देन आई विल कम बैक टू दैट प्रीवियस थिंग। ये है आपका सब कुछ डन। तो ये क्या है आपकी, ये ओवल विंडो आ गई और यहां पे आपका पूरा सिग्नल आ गया। क्या आपको तीन सेमी सर्कुलर कनाल नजर आ रहे हैं? तो आपके पास तीन सेमी सर्कुलर कनाल हैं। ये तीनों कनाल एक दूसरे के साथ राइट एंगल्स पे हैं। इस फोटो का सिर्फ स्नैपशॉट ले लीजिए, 500% आपके एमसीक्यू में ये क्वेश्चन आने वाला है, 500% कोई डाउट नहीं है इसमें। और इनके अंदर जो फ्लूइड है, उस फ्लूइड को मैं क्या कह दूं, जैसे कि मैं आपको अभी तक बता रही हूं, 5 मिनट और बैठो, अभी क्लास खत्म होने वाली है। एंडोलिम्फ, क्या नाम है उस फ्लूइड का, एंडोलिम्फ। तो जब हम हेड को टर्न करते हैं तो वो फ्लूइड जो है वो मूव करता है, तो हमें इंफॉर्मेशन मिलती है अबाउट द स्पीड एंड डायरेक्शन ऑफ मोशन। हम कितनी स्पीड से हेड को टर्न कर रहे हैं, हम किस डायरेक्शन में हेड को टर्न कर रहे हैं, हम कहां मूव कर रहे हैं, ये हमें फ्लूइड बताता है ऑफ द सेमी सर्कुलर कनाल। सेमी सर्कुलर कनाल्स का काम सुनने में ज्यादा नहीं है, सुनने का काम ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई पे है जो कॉकलिया के अंदर है। ये बताओ, ये आगे जाएगा और ये ऐसा बनाता है कॉकलिया, बताता है कि नहीं बनाता, बताता है, हमें पता है। और मैंने आपको शुरू से बोला इसके अंदर एक ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई है। ये सारी बातों को एकदम से ध्यान से समझो, और ये जो ऑर्गन ऑफ कॉर्टा है, यहां से नर्व निकलती है जो हमें हियरिंग में मदद करती है। तो ये बाकी चीजों का तामझाम क्या है, ये स्क्वायर क्या है, ये जो स्क्वायर के अंदर की चीजें हैं, ये हमें इक्विलिब्रियम में मदद करेंगी। तो स्पीड ऑफ मोशन एंड डायरेक्शन ऑफ मोशन में मदद करने वाला है सेमी सर्कुलर कनाल। सेमी सर्कुलर कनाल्स का जो बेस है वो फूला हुआ है, दिखाई दे रहा है, इनका जो बेस है आप ध्यान से देखो, इनका हर बार जो बेस है वो स्वोलन है। इनका जो बेस स्वोलन होता है उसमें एक चीज होती है जिसको हम क्रिस्टा कहते हैं। ये सेंसरी हेयर होते हैं, यहां पे ऐसे ऐसे सीलिया की तरह बाल होते हैं। तो इसमें क्या होता है, ये देखो ये फूला हुआ है, इसको कहते हैं क्रिस्टा। क्रिस्टा के अंदर हेयर होते हैं जो इंपल्स को कैच करते हैं, राइट। दे आर एम्बेडेड इन जेलेटिनियस कप्स कॉल्ड क्यूप्यूला। तो यहां जेली होगी, जेली, जेली को क्यूप्यूला कहते हैं, और क्यूप्यूला के अंदर ऐसे सेंसरी हेयर होते हैं जो इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू इक्विलिब्रियम, कि कहीं हमें चक्कर तो नहीं आ रहा है, हम सीधा चल रहे हैं कि नहीं चल रहे, हम टेढ़े तो नहीं चल रहे, हम गिर तो नहीं जाएंगे, ये सारी इंफॉर्मेशन को कैच करते हैं। डन। वेस्टिब्यूल, वेस्टिब्यूल, द टू चेंबर्स ऑफ द फ्लूइड फिल्ड वेस्टिब्यूल ईच कंटेन अ सेंसरी स्ट्रक्चर कॉल्ड मैक्यूला। तो एक कप्यूला और मैक्यूला का काम है एक्सेलरेशन डी एक्सेलरेशन को मेजर करना। हम बहुत जल्दी चल रहे हैं, कहीं जल्दी चल के हमें चक्कर तो नहीं आ जाएंगे, बहुत स्लो चल, तो ये मैक्यूला और कप्यूला का काम है। यहां से निकल रही है वेस्टिब्यूलर नर्व, देखो वेस्ट, कॉकलिया से जो निकलेगी कॉकलियर, इसलिए पूरी नर्व का नाम होता है वेस्ट टिब्यूलो कॉक्लियर। कॉक्लिया की नर्व हमें सुनने में काम करेगी, वेस्टिब्यूलर की नर्व पोजिशन एंड मोशन। हमारी बॉडी सीधी है कि टेढ़ी है, हम किस पोजिशन में हैं, हम कहीं उल्टे तो नहीं टंगे हुए, हमारी बॉडी टेढ़ी तो नहीं हो रही, पोजिशन एंड मोशन। तो इन मैक्यूला और लूट में सेंसरी हेयर होते हैं दैट डिटेक्ट द पोजिशन ऑफ द हेड। तो ये सारी ही चीजें, भले वो मैक्यूला हो, वेस्टिबुला हो, क्रिस्टा हो, सेमी सर्कुलर कनाल हो या वेस्टिबुलर नर्व हो, ये फाइनली हमें इक्विलिब्रियम से वाकिफ कराते हैं। तो अब हम थोड़ा सा पीछे चलते हैं और आगे बढ़ते, तो ये देखो फाइनली, आप ये देखो ये कितना प्यारा डायग्राम है। तो यहां से आप सेमी सर्कुलर कनाल वगैरह से इधर आ गए, मैंने आपको बोलता है गोल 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 घूमो, और इस गोल के बीचों बीच ध्यान से देखो, इस गोल के बीचों बीच, इस गोल के बीचों बीच आपको ऐसे तीन पार्ट नजर आएंगे, तीन पार्ट, देखो मैं दोबारा मिटाती हूं, देखो राइट एवरीबॉडी देखो, तो इस गोले के बीचों बीच ये तीन पार्ट ये रहे। सबसे ऊपर का चेंबर कहलाएगा स्केला वेस्टिबुलाई, बीच का चेंबर कहलाएगा स्केला मीडिया, और बीच नीचे का चेंबर कहलाएगा स्केला टिम्पैनी। स्केला वेस्टिबुलाई, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पैनी। स्केला टिम्पैनी के ऊपर एक छोटा सा ऑर्गन है बीच में, इस ऑर्गन का नाम है ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई। क्या नाम है? ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई। ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई के ऊपर एक मेम्ब्रेन लगी हुई है, इस मेम्ब्रेन, ये टेंट शेप मेम्ब्रेन है, इस मेम्ब्रेन का नाम है टेक्टोरियल मेम्ब्रेन। क्या नाम है? टेक्टोरियल
टेरिटोरियल मेम्ब्रेन. और ये आपको हेयर लाइक नजर आ रहे हैं, हेयर लाइक, ये जो हेयर लाइक पार्ट्स है ध्यान से देखो, छोटे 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 हेयर लाइक पार्ट्स आपको नजर आ रहे हैं, ये इंफॉर्मेशन लेकर कॉक्लियर नर्व को देते हैं. तो यहां से आ गई आपकी कॉक्लियर नर्व, यहां से जो आपके सेमी सर्कुलर कनाल है आ गई आपकी वेस्टिब्यूलर नर्व, और दोनों नर्व मिलके ये ऑर्गन ऑफ कॉटा आपका हेयरिंग में काम करेगा और सेमी सर्कुलर कैनाल्स आपके इक्विलिब्रियम में काम करेंगे. ये देखो यहां लिखा भी है कॉक्लियर नर्व, और सेमी सर्कुलर कैनाल से आ जाएंगी वेस्टिब्यूलर नर्व. सो दोनों नर्व मिल जाएंगी वेस्टिब्यूलो कॉक्लियर नर्व. तो कैसे साउंड ट्रांसमिट होती है, पिन्ना, पिन्ना से कैनाल, कैनाल से ईयर ड्रम जिसको हम टिम्पैनिक ड्रम भी कहते हैं, फिर मेलियस इनकस टेपीज, वेस्टिब्यूलाई और टिम्पैनी से कॉक्लियर डक्ट, ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई, और ऑर्गन ऑफ कॉर्टाई से कॉक्लियर नर्व लेकर जाएगी आपके ब्रेन तक अलोंग विद द वेस्टिबुलो कॉक्लियर नर्व. और आप ये बीच का पार्ट देखो जो कि मैंने अभी आपको बताया था, दिख रहा है कितना एम्पलीफाई हुआ है, कम ऑन क्लिक स्नैपशॉट में साइड में हो गई हूं, चलो आपको दिखाई दे रहा है कितना ज्यादा मैग्निफाई हुआ है मेलियस इनकस टेपीज वाले रीजन में. सो दिस कॉजेज द एम्पलीफिकेशन ऑफ द साउंड वेव, जैसा कि मैंने आपको मिस हैज मेलियस इनकस टेपीज हैमर एनविल स्टिरअप में भी समझाया था. फाइनली द सेमी सर्कुलर कैनाल्स, सो दिस इज द डायग्राम ऑफ द इंटायर थिंग. यहां से निकलेगी आपकी वेस्टिबुलर नर्व, ओके, यहां से निकलेगी आपकी वेस्टिबुलर नर्व, कॉक्लियर नर्व, और मिलकर बन जाएंगी वेस्टिबुलो कॉक्लियर. So with that, my dear children, we come to the end of another super cool and epic session, like a epic session on sensory organs. I hope you enjoyed the session as much as I enjoyed taking your class. I hope I will see you all like this very, very soon. So ek baar revise kar lete hain. Humne pura malleus, incus, tapis, semicircular canals, vestibular apparatus, sab kuch detail mein kar liya hai. Transmission of sound wave, aapko pata hai kaise kaise hoti hai, aur specially amplification kahan par hoti hai. Yes, ye pura order hai jo main aapko itni baar samjha chuki hu. Cochlea ka diagram maine aapko bata diya hai. Cochlea, yes, ye jo goal pura part hota hai maine aapko bataya, iske base mein, iske beecho beech we have the organ of corti. पेरिलिम्फ, एंडोलिम्फ आपको पूरी तरह पता चल चुका है, इनर ईयर आपको पता है, बाहर वाले रीजन में पेरिलिम्फ, अंदर वाले रीजन में एंडोलिम्फ, राइट, बोनी लैबिरिंथ वगैरह आपको पता है, ओरिकल आप लोगों को पता है, ये डायग्राम से हमने शुरू किया था और मैंने आपको सब कुछ डिटेल में कराया था. यू नो इट इज द ऑर्गन फॉर हियरिंग एंड बैलेंस. पिछली क्लास में मैंने आपको आई डिटेल में कराई थी, बट इन टुडेज क्लास वी डिस्कस्ड इन डिटेल अबाउट कॉर्ड, रॉड्स, कोन्स, एंटीरियर सेगमेंट, पोस्टीरियर सेगमेंट ऑफ द आई इन डिटेल, फ्लूइड्स, चेंबर्स, ब्लड सप्लाई टू द रेटिना, रेटिना के कौन कौन से पार्ट्स होते हैं, रेटिना क्या क्या करता है, ऑप्टिक डिस्क क्या होती है, रेटिना के जितने सेल्स हैं, एमाक्राइन सेल्स वगैरह पे बहुत क्वेश्चंस आते हैं, हमने सब कुछ डिटेल में किया है. और आपको पता है अगर आपने हमारी क्लासेस ज्वाइन करनी है, वी हैव 11th 12th रेगुलर प्रोग्राम्स व्हिच हैपन. प्लीज, दिस इज माय लास्ट रिक्वेस्ट यू, प्लीज हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर करिए. यस, सो आई विल सी यू अगेन इन द नेक्स्ट क्लास. टिल देन, बाय बाय.